जो तुम्हारे भाग्य में है उसे विधाता भी नहीं छीन सकते। फिर इस अनावश्यक चिंता में क्यों जलना? तुम व्यर्थ ही कल के बोझ को आज के कंधों पर ढो रहे हो। जो बीत गया वो एक सपना था, जो आने वाला है वह एक रहस्य है, पर जो आज है वही मेरा उपहार है। तुम जिसे अपना नुकसान समझते हो वह वास्तव में मेरा तुम्हें किसी बड़े संकट से बचाने का मार्ग है। जीवन के धागे मेरे हाथों में हैं और मैं कभी गलत गांठ नहीं लगाता। बस अपना कर्म पूरी ईमानदारी से करो और परिणाम को मुझ पर छोड़ दो। श्रद्धा रखो कि जो कुछ भी हो रहा है उसमें तुम्हारा ही कल्याण छिपा है। जब तुम चिंता छोड़कर चिंतन करना शुरू करोगे तब तुम्हें हर समस्या में समाधान दिखने लगेगा। मुस्कुराओ,